हेलो दोस्तों, आज हमारे पास ये फराटा फ़ैन रिपेयर होने के लिए आया है। फराटा फ़ैन इसको सप्लाई देने के पश्चात ये चल नहीं रहा है क्योंकि यह फराटा फ़ैन इधर उधर गिरने के कारण इसको बैरिंग का जो आगे से ठरका लगने के कारण बैरिंग बाहर आ चुका है और यही कारण हो सकता है और कुछ भी कारण फराटा फ़ैन में नहीं हुआ। बैरिंग ऊपर कैप के तीनों स्क्रू खोलने के पश्चात बैक कवर को हटाएंगे। आपको बताइए, हटाने के बाद देखने पर पता चल रहा है कि बैरिंग बाहर निकल आ चुका है। फिर बैरिंग की कैप को खोलेंगे, बैरिंग देख रहे हैं आप बाहर आ चुका है और कोई भी कारण नहीं हो सकता कि इसलिए कि पंखा चल नहीं रहा है और आवाज़ कर रहा है, यही कारण हो सकता है। बैरिंग को लकड़ी के हथौड़े से ठुकाएंगे। लकड़ी के हथौड़े से ठुकाने पर कुछ बैरिंग को नुकसान नहीं होता है और लोहे के हथौड़े से ठुकाने पर बैरिंग की कैप को नुकसान हो सकता है। फिर बैरिंग आपको न्यू इंस्टॉल करना पड़ता है। बैरिंग को ठुकाने के बाद वापस कैप जड़ेंगे। अब ये सप्लाई देने पर पंखा वापस चल जा सकता है, वापस चल जाएगा और कुछ भी कारण नहीं हो सकता। कैप को इंस्टॉल करने के बाद आपको देख रहे हैं और लगभग 70% पंखों में यही कारण हो सकता है और कुछ भी कारण नहीं हो सकता है। आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। हमारी इंस्टाग्राम पर भी आईडी है। ये हम देख रहे हैं बैक कवर वापस से लगा रहे हैं। लगाने के बाद देखिए वापस इसके 3 स्क्रू है, वो 3 स्क्रू वापस लगा देंगे और लगाने के बाद हम इसको सप्लाई देकर चेक करेंगे और ये पंखा बहुत ही अच्छे शानदार तरीके से चल जाएगा। इसलिए हम ये स्क्रू कस दिए हैं, इसको सप्लाई देंगे। देख लीजिए, ये उसका कैप का और बाहर की जाली का थोड़ा एक स्क्रू खुला हुआ था। अब देख लीजिए, हम सप्लाई दे रहे हैं इसको। सप्लाई देने के बाद आप इसका रिज़ल्ट बहुत ही बेहतर। कोई आवाज़ नहीं। धन्यवाद, शुक्रिया।